आर यू? वेलकम टू द चैनल अगेन. अभी हम जा रहे हैं बाहर. मैं जा रहा हूँ एक कस्टमर विजिट के लिए. आई हैव कस्टमर विजिट और साइट विजिट वी कैन से प्रेफरली. सो आई एम गोइंग देयर. बहुत प्यारी जगह है वो. आजू बाजू का एरिया बहुत प्यारा है. मैं आपको वीडियो में बताऊंगा ही. चलो निकलते हैं देन. लेकिन एक बैड न्यूज़ है, एक गुड न्यूज़ भी है, बैड न्यूज़ भी है. सो मैं वापस घर पे आने के बाद आपको बैड न्यूज़ बताता हूँ. गुड न्यूज़ थोड़ा टाइम है, वो थोड़ा टाइम आने के बाद बताता हूँ. चलो बाय. Wow, what a beauty of road, man. Simply awesome. ये रोड देखा नहीं था मैंने कभी. इतनी बार मैं ये रीजन में आया हूँ साइट विजिट के लिए, लेकिन ये रोड नहीं देखा था. वाह, ये मानसून में तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना. This is Mumbai-Pune Express Highway. No, actually it's Mumbai-Bangalore National Highway, and this road continues to Express Highway. So there is a diversion ahead. One is older road and one is Express Highway. मेरे को तो ऐसा हो रहा है, मैं कब एक्सप्रेस हाईवे पे गाड़ी लेके जाता हूँ और गाड़ी चलाता हूँ. 3 महीना हो गया मैं एक्सप्रेस हाईवे पे गया नहीं हूँ. 3 महीना. आई एम सो एक्साइटेड. You should always drive your car in middle lane. First lane is for emergency vehicles like ambulance, like fire extinguisher, like a police van or a VIP. Middle lane is for cars and third lane is for heavy vehicles. Don't quote me. मैंने यही पढ़ा है, मुझे ऑथराइज किसी ने ये बताया नहीं, लेकिन एक्सप्रेस हाईवे पे तो यही रूल है. ये क्यों हेवी व्हीकल्स वाले फर्स्ट लेन में चलते हैं भाई? तुमको क्या तकलीफ है भाई? आप लोगों को घर में जाके कांड भी बताया है ना, क्या हुआ है? बहुत गंदा कांड हुआ है.
आ गए घर पे। तो भैया अभी कांड हुआ है ऐसा जो लग चुकी है। माई फोन इज ब्रोकन। तो हुआ यूँ कि तो हुआ यूँ कि मैं जा रहा था गाड़ी निकालने के लिए नीचे। मेरे एक हाथ में वॉलेट, मेरा गाड़ी का चाबी और मेरा फ़ोन था। तो मुझे फ़ोन आया, तो फ़ोन उठाते समय चाबी बचाने गया, फ़ोन गिर गया। अभी नया लेना पड़ेगा। सो देखते हैं अभी क्या होता है। चलो, एंजॉय द ब्लॉग, सब्सक्राइब द चैनल, लाइक करो, नहीं पसंद आए डिसलाइक करो। बाय बाय।